एसएससी सीजीएल टाइपिंग टेस्ट को लेके कुछ लोगों के मन में ये डाउट बना हुआ है कि अगर सर ये पूरा पैसेज कंप्लीट नहीं हुआ तो क्या मैं फेल हो जाऊंगा, 27 वर्ड पर मिनट क्या ज़रूरी है लाना? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपसे जितने वर्ड्स या कुछ लाइंस छूट जाएंगी उसको मिस्टेक में काउंट किया जाएगा, और जो आपने टाइप किया हुआ है उसकी भी मिस्टेक देखी जाएगी। दोनों मिस्टेक जोड़ने के बाद अगर मिस्टेक्स अंडर कंट्रोल है तो आप पास होंगे।